I can't do this one for sure. They jump and then they put their hands up. अनुष्का, कैन यू स्मेल जो लंगर का खाना होता है उसकी स्मेल? एकदम एक peculiar स्मेल होती है। हाँ। जो कहीं भी जाओ याद आ जाती है। हेलो, कैसे हैं आप लोग? खाना आप लोग ने ले भी लिया? मैं अपना लेके आती हूँ फिर। नहीं, उससे पहले हम जाके देख के आते हैं खाना बनता कैसे। अरे बनता क्या देखेंगे और वहीं से लेके भी आ जाएंगे। निखिल, आई वाज टेलिंग यू अबाउट द चपाती ना, ये लंगर की मतलब टिपिकल चपाती होती है, उल्टे तवे पे। ये ऐसे बनती है। Would you wanna try your hand at that? देख लो एक 150 लोगों के लिए चपाती बनाना आसान बात। ये इनके आप टैलेंट देखें, ये तोप के गोले भी चला लेते हैं और रोटी के गोले भी। क्या बात, सही बोला एकदम, वेरी वेल पुट। मैं बेलूं एक रोटी? बेलूं? और आपको पता है इन्होंने एक रोटी भी बनाई है जो अभी आने वाली है। इन्होंने बहुत ही वाहियात रोटी है। आप फौजी फैमिली से जुड़े हैं, लेकिन इसके पहले भी कभी फौज के इतना नज़दीक आए जैसे अभी आज ये सारी एक्टिविटीज़ में आपने पार्टिसिपेट किया, इसके पहले भी कभी ऐसा मौका मिला? बचपन में जब पापा आते थे फायरिंग के, तो हमको तो खैर अलाउड नहीं होता था, लेकिन कुछ कुछ जगह ऐसी थी जहाँ पे पास होती थी, तो हम लोग अपनी साइकिल में आया करते थे और दूर से देखते थे। देखिए मेरी बनाई हुई रोटी आ गई। ये है ना? वो रोटी मैं खा लूं? मैंने जल्दी खत्म कर दिया इसलिए। करिए आप खाइए मेरी बनाई रोटी। ओवरऑल इतना सब कुछ करने के बाद आप अभी कैसा फील कर रहे हैं? एक जैसे परिवार में आना होता है ना, वापस शिक्षण करवा देती हूँ। एक सवाल है अभी, आप ये सेना के अधिकारी की बेटी होने के नाते आप भारतीय जवान को या सेना के जवान को क्या संदेश देना चाहे? मुझे लगता है कि मैं बहुत छोटी हूँ। आप लोगों को मैं क्या बोलूँ, हर प्रोफेशन मुश्किल होता है। एक्टर्स हम लोग भी 16, 17, 18 घंटा काम करते हैं, लेकिन हम लोग अपने लिए करते हैं। आप लोग पूरे देश के लिए करते हैं। तो मैं कोई संदेश तो नहीं दूंगी, लेकिन मैं बहुत बहुत धन्यवाद करूंगी आप सबका कि आप, और मैं वापस जाके मुंबई में अपने सारे हीरोज को बोलूंगी कि मैं असली हीरोज के साथ खाना वाना खा के वापस आई हूँ। थैंक यू मैडम। नेक्स्ट बुलाएंगे हम वेद किशोर को, जो ऋषिकेश से हैं। ये गजोगे से ये छानू, ये पूजा, ये पापा है, ये पापा है, ये रुचि दीदी है। पापा आप हमारी चिंता मत करें, हम अपने भाई बहनों को ठीक से रखेंगे और ना स्कूल भी जल्दी आएंगे। अगर मम्मी बोलेगी तो हम ठीक से रहेंगे। चाचा जी, जब भी आप आओगे तो अनुष्का जी के साथ एक अपना फोटो और ऑटोग्राफ जरूर लेकर आना उनका। मैं अपने पापा से ये बोलना चाह रही हूँ कि पापा आप वो छुट्टी मांगकर जल्दी घर आ जाओ। जब आपको छुट्टी आओगे, आपके लिए गाजर का हलवा, आलू के पराठे गरम बना के रखो। मेरे तो अपने चाचा जब वो वर्दी में रहते हैं, तो मुझे लगता है कि मैं भी कभी ऐसे अपने देश के लिए सेवा करूं। मुझे अपने चाचा पर बहुत गर्व है कि वो मेरे देश की सेवा कर रहे हैं। ये पापा जी, पापा ना हेलीकॉप्टर चाहिए। फिल्में देखी आपने इनकी? हाँ जी, रब ने बना दी जोड़ी। हमने पूरा फैमिली एक साथ देखा था, तो हमने अपने परिवार में बताया था कि इनके पापा हमारी यूनिट में ट्वासी साहब थे, तो ये उनकी बेटी है। तो घर में सभी इंटरेस्ट होके वो पिक्चर देखी है, तो सबको खुशी हुई कि हमारी सचिन गढ़वाल की एक हीरोइनी बन गई। चलिए